जब भी आप कभी ट्रांसफार्मर के पास जाओगे, खासकर जो हमारे बड़े बड़े ट्रांसफार्मर होते हैं, अगर आप उसके पास जाओगे तो आपको एक अजीब सी आवाज सुनाई देगी। इसे हम लोग हमिंग साउंड कहते हैं। ट्रांसफार्मर में किसी भी तरीके का हमारा रोटेटिंग पार्ट्स नहीं होते हैं, फिर भी ट्रांसफार्मर में यह हमिंग साउंड किस वजह से आती है, क्या है इसका कारण, इस वीडियो के माध्यम से समझेंगे। कई बार यह प्रश्न इंटरव्यूज में भी पूछे जा चुके हैं। अगर जो है मैं आपसे पूछूं कि साउंड कैसे पैदा होती है, तो जो साउंड होती है वह किसी ऑब्जेक्ट के वाइब्रेशन से उत्पन्न होती है। फिर वह वाइब्रेशन वेव के फॉर्म में मीडियम के थ्रू, मीडियम आपका सॉलिड, लिक्विड और गैस भी हो सकता है। जैसे ही यह वाइब्रेशन वेव हमारे कानों तक पहुंचती है तो जो है उसकी आवाज सुनाई देती है। अब अगर हम बात करें कि ट्रांसफार्मर का ऐसा कौन सा पार्ट्स है जो वाइब्रेट करता है और वह किस मीडियम से होते हुए हमारे कानों तक हमिंग साउंड सुनाई देती है। ट्रांसफार्मर की जो इंटरनल पार्ट्स होती है उसमें आपका एक कोर होती है जो कि पतली पतली सीटों से मिलकर बनी होती है। यह पतली पतली सीटें लेमिनेटेड रहती है। इस पतली पतली सीटों को इसलिए लेमिनेट किया जाता है ताकि ट्रांसफार्मर के ईडी करंट लॉस को कम कर सके। ट्रांसफार्मर की कोर CRGO कोल्ड रोल्ड ग्रेन ओरिएंटेड मटेरियल से बने होते हैं, जो कि एक आपका फेरोमैग्नेटिक मटेरियल होते हैं। और इसी कोर पे जो है हमारा लो वोल्टेज वाइंडिंग और हाई वोल्टेज वाइंडिंग जो है की जाती है। जैसे ही हम लोग ट्रांसफार्मर में सप्लाई देंगे तो हमारे कोर पे जो है मैग्नेटिक फील्ड जो है प्रोड्यूस होगी और हमारी कोर जो है वो वाइब्रेट करने लगेगी। तो ट्रांसफार्मर के अंदर जो हमारा वाइब्रेशन होती है वह कोर से स्टार्ट होकर हमारे ट्रांसफार्मर ऑयल के रास्ते से होकर हमारी ट्रांसफार्मर टैंक और ट्रांसफार्मर टैंक से होकर हमारे सराउंडिंग में आते हैं। अगर कोई व्यक्ति इसके आसपास से गुजरेगा तो उसे जो है हमिंग साउंड सुनाई देगा। अब अगर हम बात करें कि हमारे ट्रांसफार्मर की कोर वाइब्रेशन क्यों करती है, ऐसा उस कोर के अंदर क्या होता है जो वाइब्रेट करने लगता है। ट्रांसफार्मर की कोर मैग्नेटोस्टिक्शन के कारण जो है वाइब्रेट होती है। इसी के वजह से ट्रांसफार्मर से हमिंग साउंड सुनाई देती है। अब अगर हम बात करें कि मैग्नेटोस्टिक्शन क्या होता है, जैसा कि हम लोग जानते हैं कि ट्रांसफार्मर की कोर फेरोमैग्नेटिक मटेरियल के बने होते हैं। सपोज यह हमारा फेरोमैग्नेटिक मटेरियल है जिसका लेंथ L है। इस फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में मैग्नेटिक डायपोल्स होते हैं और सारे मैग्नेटिक डायपोल्स डी अलाइन होते हैं, मतलब सारे मैग्नेटिक डायपोल्स अलग अलग डायरेक्शन में मूव कर रहे होते हैं। बट जैसे ही हम लोग इस फेरोमैग्नेटिक मटेरियल में इलेक्ट्रिकल सप्लाई देते हैं तो उसमें मौजूद सभी मैग्नेटिक डायपोल्स अलाइन हो जाते हैं, मतलब सभी मैग्नेटिक डायपोल्स एक दिशा में मूव करने लगता है। सपोज बाय राइट हैंड थंब रूल के हिसाब से सभी जो है इस डायरेक्शन में मूव करने लगेंगे, जिसके वजह से इसके साइज में बहुत ही माइनर चेंजेस देखने को मिलता है। इलेक्ट्रिकल सप्लाई देने से पहले इसकी साइज L थी, बट सप्लाई देने के बाद इसका साइज जो है सपोज L माइनस डेल्टा L हो गया। यहाँ पर डेल्टा L का मतलब वेरी स्मॉल चेंजेस इन लेंथ। यहाँ पर स्मॉल चेंजेस जो है वो आपका मैग्नेटिक डायपोल्स अलाइन के वजह से हुआ। तो सप्लाई देने के बाद इस मटेरियल की साइज L माइनस डेल्टा L हो गया, मतलब इस मटेरियल की साइज पहले से थोड़ी सिकुड़ गई। वो कितना है हमारा डेल्टा L है। तो मैग्नेटोस्टिक्शन का मतलब जब हम किसी मैग्नेटिक मटेरियल को मैग्नेटाइज करेंगे तो उस मटेरियल के साइज या डायमेंशन में आपको चेंजेस देखने को मिलेगा। इस चीज को पहली बार जेम्स जूल ने 1842 में डिस्कवर किया था। तो मैग्नेटोस्टिक्शन के कारण कोर के डायमेंशन में लगभग 10 टू द पावर -8 सेंटीमीटर का चेंज देखने को मिलता है। अब हम लोग देखेंगे कि जब हम ट्रांसफार्मर में AC सप्लाई 50 हर्ट्ज देंगे तो ट्रांसफार्मर की कोर कितनी बार अपने डायमेंशन को चेंज करती है, क्योंकि लगातार कोर की डायमेंशन चेंज होने से ही कोर वाइब्रेट करता है। अब हम लोग इस ट्रांसफार्मर में AC सप्लाई 50 हर्ट्ज देंगे। जो हमारा AC सप्लाई होता है वह साइनसोइडल वेव फॉर्म में होता है।
अगर मैं आपसे पूछूं 50 हर्ट्ज का मतलब क्या होता है, तो 50 हर्ट्ज कहने का मतलब 1 सेकेंड में हमारा साइनोसॉइडल वेव फॉर्म 50 बार अपने साइकिल को कंप्लीट करेगी। एक साइकिल का मतलब यहाँ से लेकर यहाँ तक पॉजिटिव और निगेटिव पूरी कंप्लीट होगी, तब आपकी एक साइकिल होगी। तो इसी तरह से 1 सेकेंड में 50 साइकिल जो है कंप्लीट करेगी। तो जैसे ही हम लोग 50 हर्ट्ज एसी सप्लाई देंगे तो हमारी मैग्नेटिक कोर 1 सेकेंड में 100 बार वाइब्रेट करेगी। एक साइकिल कंप्लीट करने पे 2 बार वाइब्रेट करेगी। जैसे ही यह वेव फॉर्म पॉजिटिव की ओर जाएगा तो हमारे कोर के मैग्नेटिक डायपोल्स अलाइन हो जाएंगे। मतलब सपोज इस डायरेक्शन में सारे डायपोल्स जो है हो जाएंगे, तो कोर की साइज जो है अब वो L माइनस डेल्टा L हो जाएगी। बट जैसे ही वह 0 पॉइंट पे पहुंचेगी सभी मैग्नेटिक डायपोल्स फिर से डी अलाइन होगी, मतलब वह फिर अपने ओरिजिनल साइज L पे आ जाएगी। फिर जैसे ही वह निगेटिव हाफ साइकिल की ओर जाएगा फिर सभी मैग्नेटिक डायपोल्स फिर से अलाइन हो जाएंगे। सपोज इस निगेटिव हाफ साइकिल में सभी इस डायरेक्शन में मूव करने लगेंगे, तो फिर से जो है कोर की साइज L माइनस डेल्टा L हो जाएगी। तो इस तरीके से सिर्फ एक साइकिल में हमारा कोर जो है 2 बार अपने डायमेंशन को चेंज किया। 1 सेकेंड में 50 साइकिल जो है कंप्लीट करते हैं, तो 1 सेकेंड में 100 बार अपने डायमेंशन को जो है कोर जो है चेंज करेगा। अपने डायमेंशन को कंटिन्यूअस चेंज करना ही वाइब्रेशन कहलाता है। तो जैसे ही आपकी पॉजिटिव पे जाएगी तो आपकी सारे मैग्नेटिक डायपोल्स अलाइन हो जाएंगे। फिर जैसे ही आपकी 0 पे आएगी डी अलाइन, निगेटिव में अपोजिट डायरेक्शन में अलाइन, फिर 0 पे डी अलाइन, पॉजिटिव पे अलाइन, 0 पे डी अलाइन। इस तरीके से आपका कंटिन्यूअस जो है चलता रहेगा और आपकी कोर की डायमेंशन जो है कंटिन्यूअस चेंज होता रहेगा। तो इस तरीके से हमारी क्या होती है, कोर जो है वो वाइब्रेट करने लगती है। जैसा कि हम जानते हैं कि हमारी जो कोर होती है वो पतली पतली सीटों को लेमिनेट करके बनाया जाता है, तो इस सीटों के बीच जो है बहुत ही माइनर गैप रह जाता है और कोर के जॉइंट साइड में भी माइनर गैप रह जाता है। जैसा कि हमारा कोर 2 LL सीटों से मिलकर बना है, तो इस जगह पे आपका जो है माइनर गैप रह जाता है। हमारे कोर के वाइब्रेशन और इस गैप के वजह से ट्रांसफार्मर से हमिंग साउंड सुनाई देती है। आपने देखा भी होगा जो हमारे नए ट्रांसफार्मर होते हैं उसमें से हमिंग साउंड जो होती है वो बहुत ही कम सुनाई देती है, और जो हमारे पुराने ट्रांसफार्मर होते हैं उसमें से आपकी जो है हमिंग साउंड वो कुछ ज़्यादा ही सुनाई देती है, क्योंकि पुराने ट्रांसफार्मर में जो है समय के साथ कोर के बीच का जो गैप होता है वो बढ़ जाता है। मैं उम्मीद करता हूँ कि आपको ये सब चीजें समझ में आ गई होगी। तो जो लोग अच्छे से समझ चुके हैं वो लोग इस प्रश्न का उत्तर जरूर दें। सपोज हमारे पास 2 ट्रांसफार्मर है, दोनों ट्रांसफार्मर की जो रेटिंग है वो सेम है। सपोज दोनों ट्रांसफार्मर आपका 5 MVA की है, और जो है इसमें चेंज एक चीज का है कि अगर सपोज ये पहला वाला ट्रांसफार्मर जो है आपका 50 हर्ट्ज पे जो है डिजाइन की गई है और ये दूसरा वाला ट्रांसफार्मर आपका 60 हर्ट्ज पे डिजाइन की गई है। पहले वाले ट्रांसफार्मर में अगर हम 50 हर्ट्ज की एसी सप्लाई देते हैं और दूसरे वाले ट्रांसफार्मर में हम 60 हर्ट्ज की एसी सप्लाई देते हैं, तो आपको यह बताना है कि किस ट्रांसफार्मर जो है वह हमिंग साउंड ज्यादा प्रोड्यूस करेगी और क्यों। कारण भी बताना है क्यों जो है ट्रांसफार्मर जो है हमिंग साउंड ज्यादा प्रोड्यूस करेगी। अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिए और अपने इलेक्ट्रिकल फ्रेंड के साथ शेयर कीजिए। थैंक यू फॉर वॉचिंग माई वीडियोज। गुड लक एंड हैव ए नाइस डे।